आपने कभी सोचा है कि हमारे शरीर का सबसे छोटा और वजनी अंग मस्तिष्क हमारी ऊर्जा का इतना विशाल हिस्सा कैसे उपयोग करता है? हमारे मस्तिष्क का वजन सिर्फ 1.4 किलोग्राम होता है, फिर भी ये हमारी दैनिक ऊर्जा का लगभग 80% खर्च करता है। ये काम करने के चक्कर में छोटे से अंग का बड़ा काम, क्योंकि मस्तिष्क हमारे शरीर का सबसे जटिल और महत्वपूर्ण अंग है। हमारे भावनाओं से लेकर स्मरण, सोचने, सीखने, सपने देखने और यहाँ तक कि हमारे जीवन की नींद तक, सब कुछ मस्तिष्क द्वारा नियंत्रित होता है। इसीलिए इसको ऊर्जा की अतिरिक्त ज़रूरत होती है। आपसे अगली बार जब भी आपको अपना मस्तिष्क ऊर्जा का राजा मानना पड़े, तो आपको इतना सच होना चाहिए कि वो वाकई पद के लायक है।